हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सरबजीत सिंह और आप देख रहे हैं टेक केस के। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि Realme GT Neo 2 में आप रिंगटोन कैसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है साउंड एंड वाइब्रेशन। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देगी रिंगटोन की, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देखते हैं बहुत सारे रिंगटोन्स ओपन हो जाएंगे। आपको जो भी रिंगटोन अच्छी लगे आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और रिंगटोन सेट हो जाएगी। अगर आपको इनमें से भी कोई रिंगटोन नहीं अच्छी लगी थी तो आपको सिंपली अपने इंटरनल स्टोरेज से जो अपने सॉन्ग्स या म्यूज़िक डाउनलोड कर रखे हैं उनमें से कोई रिंगटोन सेट करनी है तो आपको सिंपली ऊपर आ जाना है। आप देखते हैं सिलेक्ट फ्रॉम फाइल्स, यहाँ पर क्लिक करेंगे। आपके म्यूज़िक प्लेयर में से जो भी सॉन्ग है वो ओपन हो जाएंगे। आपको जो भी सॉन्ग सेट करना है आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है, सॉन्ग सेट हो जाएगा।